हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। स्वागत है मेरे नए ब्लॉग्स में। रेवाड़े आ रहा मेरे भाई, ब्रश व्रश कुछ है नहीं। ये किसना पड़ता है मेरे को। मेरे दांत देखो। अच्छा हो गया ना। चलो गाइस, हमने दूध तो ले लिया है, अब निकलते हैं दुकान से। बनाएंगे चाय। ओके अंकल, एक स्माइल दे दो, अच्छे लग रहे हो आप। हाँ भाई, ड्राइवर ट्रैक्टर निकाल। जल्दी ट्रैक्टर निकाल, चल। है कहाँ अपना ट्रैक्टर? गली गली में शोर है, सुंदरलाल चोर है।